बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान गोट फार्मिंग में खुश आमदीद। उम्मीद है तमाम दोस्त बखैर व आफियत से होंगे। गोट फार्मिंग के हवाले से बहुत सी वीडियो चैनल्स पर मौजूद हैं जो आप देख सकते हैं और इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। ऐसे दोस्त जो हकीकी मानों में गोट फार्मिंग के कारोबार को इख्तियार करना चाहते हैं, उनकी दिलचस्पी के लिए चंद बातें गोश्तगुजार करना चाहता हूं। गोट फार्मिंग का शोबा इख्तियार करने से पहले अगर आप चंद सवालों का जवाब गैर ज़िम्मेदार होकर खुद से पूछें तो देखते हैं कि कौन दोस्त इस सफ़े पर इन सवालों का जवाब देते हैं। सवाल नंबर 1, क्या आप बकरियों से प्यार करते हैं? क्योंकि जानवरों से मोहब्बत करने से आप बहुत जल्द कामयाबी तक पहुंचेंगे और इस कारोबार से मुतमिन होंगे। इस सवाल का जवाब आप कमेंट में दीजिएगा। सवाल नंबर 2, क्या आपको इस कारोबार का पहले से तजुर्बा है? सवाल नंबर 3, अगर गोट फार्मिंग का तजुर्बा नहीं तो क्या जानवरों की नस्लों, खुराक संभालने के तरीक़ेकार से वाकिफ़ हैं या नहीं? हमारा सवाल नंबर 4 है, क्या आपके पास फार्म बनाने के लिए मुनासिब जगह सरमायाकारी मौजूद है या नहीं? सवाल नंबर 5, क्या आपके पास फार्म के लिए ताज़ा पानी, चारा बआसानी फराहम कर लेंगे या नहीं? सवाल नंबर 6, क्या आपके इलाके में जानवरों की फ़रोख्त मुनासिब तौर पर हो सकती है या मुनासिब कीमत पर जानवरों की फ़रोख्त के लिए मार्केट मौजूद हैं या नहीं? सवाल नंबर 7, क्या आपके पास गोट फार्मिंग के लिए मुनासिब वक्त और दिलचस्पी मौजूद है या नहीं? हमारा सवाल नंबर 8 है कि आप ज़ाती तौर पर अपने फार्म की निगरानी करेंगे और काम भी करेंगे। सवाल नंबर 9, क्या आपके पास जानवरों की बीमारियों और उनकी सेहत के मुतालिक ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात है या नहीं? सवाल नंबर 10, गोट फार्मिंग बिज़नेस शुरू करने से पहले मौजूदा बजट और उस कारोबार से मुताल्लिक़ दूसरे अवामिल पर गौर कर लें। आपके पास कितना सरमाया है? इस सरमाए में आप अपने फार्म के लिए कितनी सहूलियात फराहम कर सकते हैं? सवाल नंबर 11, आप अपने फार्म से क्या चीज़ पैदा करके फ़रोख्त करेंगे? सवाल नंबर 13, आपके गोट फार्मिंग की तरक्की के लिए कुदरती ज़राए कौन कौन से मौजूद हैं? अगर इन 12 सवालों के जवाब आपने मुस्बत अंदाज में दे दिए तो आप बिला झिझक गोट फार्मिंग कर सकते हैं। अल्लाह की मदद से दुनिया की कोई ताकत आपको इस कारोबार में फेल नहीं कर सकती, इंशाअल्लाह। जी दोस्तों, अपने जवाबात इस सफ़े पर शेयर करना ना भूलिएगा और कमेंट कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके जवाब से किसी को भी जवाब मिल जाए। आपकी कामयाबियों के लिए दुआ गो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारा YouTube चैनल पाकिस्तान गोट फार्मिंग सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। पाकिस्तान जिंदाबाद।